20 शॉकिंग एनिमल सीरीज डे 15। बीबर एक ऐसा जानवर है जो बड़े बड़े पेड़ों को अपने नुकीले दांतों से काट गिराता है। दरअसल बीबर एक इंजीनियर है जो लकड़ियों और मिट्टी से डैम बनाता है। ये डैम इतना मजबूत होता है कि इससे पानी का पूरा बहाव रुक जाता है और वहाँ पर एक छोटी सी झील बन जाती है। और वो फिर झील के किनारे एक आलीशान घर बनाता है जिसमें सोने, खाने और रहने के लिए अलग अलग जगह होती है। घर को और ज्यादा सुरक्षित बनाने के लिए बीबर किनारे की मिट्टी खोद देता है जिससे घर पूरी तरह पानी से घिर जाता है और ये शिकारियों से बचा रहता है।